कटी चक्रासन। पैरों में कंधों जितना फैसला, हाथ सामने और इस तरह से जो है घुमाना है दाएं बाएं करते जाएं। और ठंड एकदम से जो है भाग जाती है इस आसन से भी। एकदम से इसको फास्ट करना है, तीव्रता के साथ जल्दी जल्दी करना है और ठंड का नामो निशान ही नहीं रहेगा। और भी अनेक लाभ हैं इन आसनों के, लेकिन यहाँ पर मैं ठंड के संदर्भ में कह रहा हूँ तो इसलिए ठंड की प्राथमिकता रहेगी।